अब तक इन चीजों का कटवारा हो चुका कविता के अनुसार अब तक मंदिर मस्जिद और गिरिजाघर आदि में भगवान का बांट दिया साथ साथ मनुष्य ने धरती और सागर को भी बांट लिया है बीजो किसकी मुस्कान को कोई रोंद नहीं पाएगा मौसम की मुस्कान को यानी समानता की खुशी को कोई रोंद नहीं पाएगा तीजों हरी भरी धरती को कौन सी परिस्थितियों में रेगिस्तान में बदल सकती है हरी-हरी धरती को अगर प्यार का जल न मिले तो वह धरती रेगिस्तान में बदल सकती है चौथो उजाले को बंदी बनाने का क्या अर्थ होता है उजाले को बंदी बनाने का अर्थ होता है कोई भी चीज कोई अपनी अधिकारी में रखना इसका मतलब है सुख समृद्धि और समानता

ત્યારબાદ આ પેજ ખોલતા તેમાં દરેક ધોરણ જોવા મળશે તમે તમારા ધોરણ પર ક્લિક કરતા તેના વિષય જોવા મળશે અને વિષય પર ક્લિક કરતા તેના પાઠ જોવા મળશે અને પાઠ પર ક્લિક કરતા પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાન પોથી સોલ્યુશન કાલા સ્વાધ્યાય પોથી સોલ્યુશન જોવા મળશે વિડીયોને આગળ વધારતા પ્રશ્ન પાંચ યહ કવિતા હમે ક્યાં સંદેશ દેતી હૈ यह कविता हमें सबके साथ मिल कर रहने की प्रेरणा देती है मनुष्य को किसी भी भेदभाव में नहीं पढ़ना चाहिए हमें भेदभाव न करने का एकता को बढ़ावा देना चाहिए प्रकृति भी हमें निरंतर नहीं उपदेश देती है प्रश्न बे निम्नलिखित शब्दों को शब्द कोश के क्रम में लिखिए पहलो आंगन ઉદાસ ઉપર ગીરજાઘર ઘાટી ચટ્ટાન બંદી મંજર મુસ્કાન રેગિસ્તાન અને સાગર પ્રશ્ન ત્રણ આજ કે આધુનિક પરિવેશ ને સંયુક્ત પરિવાર ની જગ એકલ પરિવારો ને લેલી એકલ પરિવાર કે પક્ષ વિપક્ષ પર ચર્ચા કી शिक्षक आज संयुक्त परिवार की जगह एकल परिवार की हवा चल रही है सुभाष तुम इस बारे में क्या सोचते हो सुभाष गुरु जी समय के अनुसार जो परिवर्तन होते हैं वे अच्छे ही होते हैं। आज संयुक्त परिवार बुढे व्यक्ति की तरह ही बुढे हो पर अनुयोगी पर हो गए प्रशांत गुरुजी संयुक्त परिवार बरगद के वृक्ष की तरह होते हैं उनका महत्व न समझने वाले ही उनकी बुराई करते हैं। सुरेश गुरुजी हमारा परिवार एकल परिवार है पिताजी माँ दीदी और मैं बस ये चार जन ही हमारे परिवार के सदस्य हैं। घर में बड़ी शांति रहती है जब हम संयुक्त परिवार में थे तब रोज आपस में झगड़े होते थे पुरुष खर्च के बारे में और महिलाएं काम के बारे में झगड़ती थी हम शांति से पढ़ भी नहीं सकते थे इसलिए मैं तो एकल परिवार ही पसंद करता हूँ कमल गुरु जी मैं भी प्रशांत की बात से समर्थन करता हूँ जब मेरी माँ बीमार हो जाती है तब मुझे बहुत काम करना पड़ता है ब्रेड खाकर ही काम चलाना पड़ता है पिताजी शाम को आते हैं तब खिचड़ी बनती है यदि संयुक्त परिवार होता तो दादी या चाची के घर का खाना हमें मिल सकता था सुमन गुरुजी एकल परिवार में बच्चे बिगड़ जाते हैं हमारे पड़ोस का लड़का माँ बाप के न रहने पर इंटरनेट पर वह सब कुछ देखता है जो उसे नहीं देखना चाहिए बच्चों के चरित्र को बिगड़ने का एकल परिवार जिम्मेदार है राजेश गुरु हमारे पड़ोस में संयुक्त परिवार है कोई बीमार होकर अस्पताल जाता है तो बारी बारी से घर के सदस्य उसकी देखभाल करते हैं क्या एकल परिवार में ये संभव होता है शिक्षक हो तुम्हारी बात ठीक है संयुक्त तो परिवार में सहयोग की जो सुविधा होती है वह एकल परिवार में संभव नहीं है परंतु परिवार की शांति और आर्थिक दृष्टि से समय की मांग एकल परिवार है प्रश्न चार अपूर्ण काव्य पंक्ति को पूर्ण कीजिए पहलू रात होने पर मैं निकलता हूँ सबको देता हूँ शीतलता जवाब अवश्य रात होने पर मैं निकलता सबको देता हूँ शीतलता बटता घटता अकरा में बच्चों को बहलाना मेरा काम मैं तारको राजा हूँ कोई मेरा भा, भाई दूजा मैं ना हूँ किसी का चाचा मैं बच्चों का हूँ प्यारा मामा थैंक यू